क्या आप भी दिन में कई बार उंगलियां चटकाते हो? अगर हाँ, तो क्या आपको पता है कि उंगलियां चटकाने पर आवाज क्यों आती है? दरअसल हमारे बोन्स के जॉइंट में एक खास तरह का लिक्विड होता है जिसका नाम साइनोवियल फ्लूइड है। ये लिक्विड हमारी हड्डियों में ग्रीस का काम करता है और एक दूसरे से रगड़ खाने से रोकता है। इस साइनोवियल फ्लूइड में नाइट्रोजन बबल्स बन जाते हैं और जब आप उंगलियां चटकाते हैं तो ये बबल्स फूट जाते हैं और हमें इसी की आवाज सुनाई देती है। इस नाइट्रोजन बबल्स को फिर से बनने में करीब 15 से 20 मिनट का टाइम लगता है। इसके बाद ही आपको दोबारा उंगलियां चटकाने में आवाज आएगी। आपने एक्सपीरियंस किया होगा कि उंगलियां चटकाने से सेटिस्फेक्शन फील होता है, बट ऐसा सिर्फ साइकोलॉजिकली होता है। असल में फिजिकली ऐसा कोई रिलीफ नहीं मिलता।